ये लड़का रोड के बीच में हर दिन कमाल कमाल की पेंटिंग को इतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर इसके सारे दोस्त हैरान हो जाते हैं। लेकिन इसका दोस्त अपनी भेड़ों को हर रोज इस लड़के के खेतों में चुगाने के लिए ले जाता है। और आज ये लड़का अपने दोस्त के आने से पहले जल्दी जल्दी से रोड के बीच में अपनी स्किल का यूज करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े को लेकर अपने दोस्त की भेड़ों को डराने के लिए रोड के बीच में कुछ ही देर में एक रियलिस्टिक पुल को बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि सचमुच में रोड के आगे पानी भरा हुआ है। जिसके बाद ये लड़का जल्दी से जाकर झाड़ी में छुप जाता है और अपने दोस्त की भेड़ों के आने का वेट करता है। थोड़ी देर वेट करने के बाद जैसे उसका दोस्त अपनी भेड़ों को लेकर आता है, फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले आप नाचती हुई लड़की को तो भर भर के लाइक करते हो। देखते हैं आज कितने अच्छे लोग अपनी प्यारी माँ के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी टाइप करते हैं। फिर अचानक ये लड़का जैसे अपनी भेड़ों को लेकर आता है तो उसकी भेड़ें डरकर साइड वाले